हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज जो हमारी रेसिपी है मैंगो आइसक्रीम, इसके लिए हमें चाहिए 2 पैकेट क्रीम और 1 बड़ा आम और 1 कप चीनी, क्योंकि ये मिल्क पैक और ऑलपर्स वाली क्रीम से ज़्यादा अच्छी व्हिप्ड होती है। मैंने डेयरी उमंग इस्तेमाल की है। दोनों पैकेट की क्रीम अच्छी तरह से निकाल के डाल दें बाउल में, और चाहें तो आप विस्क से भी इसको बीट कर सकते हैं, या तो आपके पास मशीन है आप मशीन से भी कर सकते हैं। बीट करने के दौरान ही इसके अंदर चीनी शामिल करनी है 1 कप, क्योंकि मुझे 2 पैकेट के लिहाज से 1 आम काफ़ी लग रहा था, बड़ा था ये आम। कोशिश करें कि बग़ैर पानी के इसकी प्यूरी बनाएं। अब इस आइसक्रीम के मिक्सचर में हम मैंगो प्यूरी डालेंगे और इसे अच्छी तरह से बीट करेंगे। क्रीम को एक बॉक्स में डाल दें और उसके बाद क्लिंग रैप जो होती है प्लास्टिक, वो इस पर कवर कर दें। ये थी झटपट आइसक्रीम की रेसिपी। आपको पसंद आई हो तो चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़। दुआओं में याद रखिएगा।